तो आज का टाइपिंग पैसेज कैसा था और आज टाइपिंग में क्या चीज़ें अलग थी, तो आइए इस वीडियो में रिव्यू करते हैं आज के डीआरडीओ टाइपिंग टेस्ट का। तो सबसे पहली बात कि जो कल ढेर सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी इंटर की, वो प्रॉब्लम्स हटा दी गई हैं। कल क्या था कि जो उन्होंने कंटेंट दिया था वह स्टार्ट से एंड तक पूरी लाइन में नहीं जा रहा था, बीच बीच से ही लाइन ब्रेक हो रही थी। आज वो समस्या समाप्त कर दी गई है। आपको एक ही पैसेज आया था, स्टार्टिंग से था, वो कंटिन्यूअस जाता जाता आखिरी तक आया था और वह पूरी लाइन में कवर था। तो हर लाइन के बाद आपको इंटर तो देना ही नहीं था। इंटर की समस्या आज खत्म हो गई है। और जो कल 23 लाइन का पैसेज बन गया था, अभी क्या है आज 15 लाइन का ही पैसेज आया था, क्योंकि जो राइट साइड में स्पेस कल बच गया था वो आज नहीं है। तो आज 15 लाइन का आपका पैसेज आया था। और अगर की स्ट्रोक्स की बात करें वर्ड्स की, तो 400 से ज़्यादा वर्ड का था, मतलब 2000 से ऊपर इसमें की स्ट्रोक्स थे। हमें लगता है 2100 से भी ज़्यादा रहे होंगे। और आज जो डिफिकल्टी लेवल था वह कल की तुलना में थोड़ा सा ज़्यादा था। कल का पैसेज नॉर्मल था, लेकिन आज जो है आपके टेस्ट में कुछ नंबर्स भी आए थे। तो आज का जो पैसेज कह सकते हैं वह मॉडरेट लेवल का था, इजी नहीं था। और एंटर की समस्या आपको खत्म कर दी गई। आप स्टार्टिंग से शुरू करेंगे टाइप करना और एंड तक आप पूरा टाइप करेंगे। और 15 ही लाइन का था तो आपको स्क्रॉल भी नहीं करना था, क्योंकि 15-16 लाइन तो दिख जाती है, तो आज स्क्रॉल भी नहीं करना था। आप ऊपर से चालू करेंगे और एंड तक आएंगे और उसके बाद एंटर प्रेस करके आप दोबारा से शुरू करेंगे टाइप करना। और बाकी चीज़ें वैसे ही थी जैसे कि कल के टेस्ट में आया था। तो नंबर्स जो आए थे आज के टेस्ट में, उसको लेके बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिसको नंबर्स टाइप करना नहीं आता है वो अपना देख के ऊपर जो होती है नंबर लाइन, ऊपर जाके ऐसे देख के प्रेस कर सकता है। तो टेंशन नहीं लेना है, आप नंबर्स को देख के कर लीजिए जिनको नंबर्स टाइप करना नहीं आता है। तो जिनका भी अभी पेपर होने वाला है, आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छा करके आएंगे। कुछ नई अपडेट आएगी तो वो भी बताएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।